तो भाई ये है बहुत पुरानी दरगाह ख्वाजा पीर जी की। सबसे पहले हम नमस्कार करते हैं। नमस्कार ख्वाजा पीर जी महाराज। और यहाँ से मेरे को बहुत आवाज़ें सी आ रही हैं बच्चों की। देखे तो जरा यहाँ पे चल क्या रहा है। ओ ये तो फ्री फायर वाले बच्चे हैं भाई। छोड़ो छोड़ो छोड़ो, छी छी। फ्री फायर इतने पूरे दिन आ गए यार फ्री फायर वालों के।